Hello, comrades. It's great to have you back again. Now, this lecture is about reduced order binary decision diagram or ROBDD. And this lecture is in continuation with the BDD topic. If you haven't seen that video, the link is on the top right corner. So, as we discussed in the previous video, sometimes the question requires us to find a BDD with the minimum nodes possible, and that particular BDD is named as ROBDD or the reduced order BDD. In the last video, it was stated that a BDD or binary decision diagram is a data structure used to represent the logic function. So we can use a BDD to check the correctness of a logic function or to cross-verify or cross-check the truth table of any logic function provided in the question. So what are its advantages? As you can see, I have noted them down. The ROBDD is canonical in nature. That is, we will have a unique ROBDD for the given function, and there will be exactly one ROBDD for a given variable ordering. If you change the variable order, then you will obtain another ROBDD which will be just as unique as the previous one. Hence, it is useful in functional equivalence checking. This is the second one. And third is to find the complement of a logic function. See, if we have obtained an ROBDD of a logic function, then to obtain the complement of that logic function, that is f bar, just we have to interchange the terminal nodes, that is 0 and 1 have to be interchanged with 1 and 0, and we will obtain f bar or f complement. Proceeding further with this topic, what are the reduction rules which we have to follow? First one is to remove redundant nodes. Let me just illustrate it. See, if there is a node A and we have a node B that has something, by the conditions we obtain node C, that is 0 and 1. If node A is 0 or 1, irrespective of this decision criteria, we have to commit B, then this can be reduced in the form as this, suppose this line is 1, it can be 0 also. So this line will just make this node A redundant. That is, we will directly commit B and proceed as the way we were doing before. This is C, this is C. So you can see here, we have made this node A redundant because irrespective of the condition, be it 0 or 1, we are automatically coming at node B. I repeat it again. Agar A ki value 0 hai ya 1 hai, to irrespective of 0 or 1, ye line directly B pe aa rahi hai. So A ka, इस ए नोड का कोई यूज नहीं है, बिकॉज इसकी कंडीशन 0 या 1 ही हो सकती है, और चाहे वो 0 हो या 1 हो, स्टिल बी पे आ रही है. दैट्स व्हाई वी हैव मेड द नोड ए रिडंडेंट. नाउ द सेकंड रिडक्शन रूल, मर्ज आइसोमॉर्फिक सब ट्रीज. सो व्हाट इज इट? सी, इफ देयर इज सम नोड एंड वी आर मूविंग टुवर्ड्स चाइल्ड नोड, सो if in a single BDD we are obtaining some two branches at a separate distance, we are obtaining like this. Suppose it is A and by 0 and 1 we are obtaining B, and here also some other branches there. That should be dotted one.
बी सो सी वी आर ऑब्टेनिंग काइंड ऑफ टू सिमिलर ब्रांचेस फ्रॉम डिफरेंट नोड्स. दीज आर ओरिजिनेटिंग फ्रॉम डिफरेंट नोड्स. सो वी कैन जस्ट मर्ज इट एंड दिस कैन बी रिप्रेजेंटेड लाइक दिस. सी दीज टू नोड्स आई हैव जस्ट रेप्लिकेटेड हेयर एंड सिंस दीज टू ए नोड्स परफॉर्म द सेम फंक्शन सो वी कैन जस्ट मेक इट एज अ सिंगल नोड ए. आई थिंक इट वॉज वन. या इट इज वन एंड दिस इज ऑल्सो वन. देन इन बोथ द ब्रांचेस वी कैन सी फॉर जीरो इट वॉज बी, फॉर वन इट वॉज दिस साइड ऑफ नोड. सो दीज टू आर द ओनली रूल्स दैट वी हैव टू फॉलो वाइल ड्रॉइंग बी डी डी एंड देन टू ऑब्टेन फर्दर द आर ओ बी डी डी. देर इज नो प्रॉब्लम इफ यू हैवेंट स्टडीड दीज टू रिडक्शन रूल्स विद मोर क्लैरिटी, बिकॉज लेटर ऑन वेन वी विल बी सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स एंड ऑब्टेनिंग आर ओ बी डी डी फ्रॉम बी डी डी, देन दिस थिंग विल बी मच मोर क्लियर टू यू. नाउ लेट अस हैव अ लुक एट वन ऑफ द एग्जाम्पल्स विच विल बी अ रादर सिंपल वन एट दिस स्टेज एंड लेटर ऑन वी शैल हैव अ लुक एट प्रॉब्लम लाइक वेरीफाइंग द ट्रूथ टेबल ऑफ अ हाफ एडर और मे बी फुल एडर और मच मोर कॉम्प्लेक्स लॉजिक फंक्शंस. सो फॉर टाइम बींग लेट अस सी दिस वन ए बार बी प्लस ए बी बार एंड वी हैव टू कंस्ट्रक्ट इट्स आर ओ बी डी डी. सो हाउ वी शैल सॉल्व दिस वन. सी द फर्स्ट थिंग वट वी हैव टू डू इज कंस्ट्रक्ट अ ट्रूथ टेबल. पहले हमें इसकी ट्रूथ टेबल बनानी होगी. सो आई थिंक मोस्ट ऑफ यू वुड बी नोइंग हाउ टू कंस्ट्रक्ट अ ट्रूथ टेबल फॉर दिस. सिंस देर आर टू वेरिएबल्स देर विल बी फोर कॉम्बिनेशंस 00, 01, 10, 11 एंड दिस विल बी 0, 1, 1, 0. ओके सो हाउ विल इट्स बी बी डी डी. सी द फंक्शन इज एफ. वी जस्ट मेक इट विद अ रादर स्क्वायर ब्रैकेट इन ऑर्डर टू हैव नो कन्फ्यूजन विद द रूट नोड विच विल बी द फर्स्ट वन. द फर्स्ट नोड वी शैल कंसिडर ऑल्सो द वेरिएबल ऑर्डरिंग साइड बाय साइड. सो हेयर सिंस टू वेरिएबल्स आर देयर लेट अस सपोज इट इज ए देन बी. सो आई हैव टोल्ड इन द प्रीवियस वीडियो दैट द वेरिएबल वेयर द वन वर्टेक्स इज पॉइंटिंग दैट विल बी हेयर एंड द चाइल्ड नोड्स विल बी वेयर द टू वर्टेक्स आर पॉइंटिंग. सो दिस विल बी बी. वी हैव मार्क द चाइल्ड नोड. ओके सो दिस इज 0, दिस इज 1. अगेन दिस विल बी हैविंग फर्दर टू नोट्स 0, 1, 0, 1. नाउ हाउ वी आर गोइंग टू मार्क दिस वन. दीज फोर बॉक्सेस और रादर टर्मिनल नोट्स. सी फॉर 0, 0 इट इज 0, 0, 0 इट इज 0, 0, 1, 0, 1 इट इज 1, 1, 0 10 इज 1 एंड देन 11 फाइनल 10. और यू कैन सिंपली लाइक वी हैव कंस्ट्रक्टेड द टेबल बाय कीपिंग द ऑर्डर एज ए बी एंड वी आर प्रोसीडिंग इन द सेम वे. सो यू कैन जस्ट कंटिन्यूअसली राइट फ्रॉम लेफ्ट टू राइट साइड लाइक 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0. एंड देर इज अ मेथड ऑल्सो लाइक हाउ यू हैव टू चेक वेदर द बी डी डी यू हैव कंस्ट्रक्टेड is correct or not. So what you have to do, आप यहां से 0, 0 इस सीक्वेंस में आप टेबल में सर्च करेंगे कि एफ के लिए क्या एंट्री है. 0, 0, 0.
वी हैव ऑब्टेन्ड जीरो, ओके जीरो वन वन, थर्ड एंट्री वन जीरो, वन जीरो इज वन एंड वन वन इज जीरो। तो आप अगर इस ऑर्डर में प्रोसीड करते हैं और उसी ऑर्डर में टेबल है तो इधर से आप क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं। दैट इज हाउ टेस्टिंग और वी कैन से वेरिफिकेशन ऑफ द ट्रूथ टेबल इज डन यूजिंग द हेल्प ऑफ बीडीडी। अब ये तो हो गया बीडीडी, बट वी हैव टू कंस्ट्रक्ट आरओबीडीडी। सो फर्स्ट वी विल ट्राई टू रिमूव द टर्मिनल नोड्स। वी कैन जस्ट रिड्यूस इट टू टू टर्मिनल नोड्स, जीरो एंड वन। सो दिस विल बी एफ ए बी बी एंड लेट इट बी जीरो एंड दिस बी वन, ओके सो जीरो वन। नाउ व्हेन ए इज जीरो एंड बी इज जीरो, वी आर जीरो, सो जीरो जीरो वी गेट इट हियर। एंड फॉर जीरो वन, फॉर जीरो वन जीरो वन वी आर गेटिंग वन, सो विल मार्क अ क्रॉस लाइन लाइक दिस। देन द थर्ड एंट्री इज वन जीरो वन एंड जीरो, वॉट वी आर गेटिंग इट इज वन, सो वन जीरो इज वन। एंड फॉर वन वन इट इज अगेन जीरो, सो अगेन अ क्रॉस लाइन लाइक दिस वन वन। फर्दर दिस कांट बी रिड्यूस्ड, सो दिस इज द आरओबीडीडी रिक्वायर्ड। दिस एग्जाम्पल वॉज डिस्कस्ड जस्ट टू प्रेजेंट अ सिंपलेस्ट एक्सप्लेनेशन पॉसिबल फॉर द रिडक्शन रूल्स एंड आरओबीडीडी एंड वॉट वी आर रिक्वायर्ड टू डू इन दीज काइंड ऑफ। बट लेटर ऑन वी शैल बी लुकिंग एट सम ऑफ द प्रॉब्लम्स, मोर कॉम्प्लेक्स वंस दैट वी कैन एक्सपेक्ट to come in the exams, be it your semester exams or maybe the class assignments given by your teachers. So I am wrapping up this video because that complex problem would cover much of the time. So in the next video, just make sure you check them out, and there will be two complex problems based on this ROBDD concept. I hope you have no doubts left about this topic, and in case if you have any of the queries, please put them down in the comment section. Please show your appreciation by clicking the like button, share this lecture with your friends and batchmates, and for more such lectures, subscribe to The Last Venture Comrade.